जाने मर मुराऊ हंसी कहई, तुम्हई कुहाब परम प्रिय अहई। थाती राखी ना मागी हुकाऊ, बिसरी गयऊ मोही भोर सुभाऊ। अर्थात राजा ने हंसकर कहा कि अब मैं तुम्हारा मर्म यानी मतलब समझा। मान करना तुम्हें परम प्रिय है। तुमने उन वीरों को थाती यानी धरोहर रखकर फिर कभी मांगा ही नहीं, और मेरा भूलने का स्वभाव होने से मुझे भी वह प्रसंग याद नहीं रहा। झूठी हूँ हम ही दोषु जनी देहु, दुई कै चारी मागी मकुलेहु। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाऊं बरु बचनु न जाई। अर्थात मुझे झूठ मूठ दोष मत दो, चाहे 2 के बदले 4 वर मांग लो। रघुकुल में सदा से यही रीति चली आई है कि प्राण भले ही चले जाएं, पर वचन नहीं जाता। नहीं असत्य सम पातक पूंजा, गिरि सम होहि की कोटिक गूंजा। सत्य मूल सब सुकृत सुहाई, वेद पुराण विदित मनु गाई। अर्थात असत्य के समान पापों का समूह भी नहीं है। क्या करोड़ों घुंघचियां मिलकर भी कहीं पहाड़ के समान हो सकती हैं? सत्य ही समस्त उत्तम सुकृतों की जड़ है। यह बात वेद पुराणों में प्रसिद्ध है, और मनु जी ने भी यही कहा है। तेहि पर राम सपथ करि आई, सुकृत सनेह अवधि रघुराई। बात दृढ़ाई कुमति हंसी बोली, कुमत कुबिहग कुलह जनु खोली। अर्थात उस पर मेरे द्वारा श्री राम जी की शपथ करने में आ गई। श्री रघुनाथ जी मेरे सुकृत और स्नेह की सीमा है। इस प्रकार बात पक्की करा के दुर्बुद्धि कैकेयी हंसकर बोली, मानो उसने कुमत यानी बुरे विचार रूपी दुष्ट पक्षी यानी बाज को छोड़ने के लिए उसकी कुल ही यानी आंख पर की टोपी खोल दी। भूप मनोरथ सुभग बनु, सुख सुबिहंग समाजु। भिल्लिनी जिमि छाड़न चहती, बचनु भयंकरु बाजु। बचनु भयंकरु बाजु। अर्थात राजा का मनोरथ सुंदर वन है, सुख सुंदर पक्षियों का समुदाय है। उस पर भीलनी की तरह कैकेयी अपना वचन रूपी भयंकर बात छोड़ना चाहती है। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय।